जय श्री कृष्ण। हमारे फूड फैक्ट्री में आप सभी का स्वागत है। चलिए आज मैं अरवी के पत्ते का बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाऊंगी। इसे आपके यहाँ क्या बोलते हैं ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ इसे सहीना बोलते हैं और कहीं कहीं जगहों पे इसे रिकवच बोला जाता है, लेकिन यहाँ पे इसे आलू अड़ी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप बताइएगा। और अगर आपने कभी नहीं बनाया है, इसका बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनता है और अगर आप बनाना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे दो तरीके से बना सकते हैं। देखिए जैसे मैं रोल रोल करके बनाई हूँ ऐसे भी बना सकते हैं और इसका पत्ता काट के भी बनता है। तो चलिए आज मैं रोल वाला बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं पत्ते को निकालती हूँ थैली से। अमेज़ॉन से आया है, 2 पैकेट है ये, देख लीजिए कितना सुंदर सुंदर पत्ता है। एकदम नरम नरम पत्ता है ये। खासकर बारिश के दिनों में तो बहुत ही ज़्यादा ताज़ा और बहुत ही बढ़िया पत्ता मिलता है। वैसे तो यहाँ पे हमेशा ही मिलता है, लेकिन बारिश में कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है इसका ये नाश्ता। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों पैकेट को खाली कर ली हूँ। और सबसे पहले हमें क्या करना है, जो इसका डंठल है उसे कट कर दीजिए। देखिए कुछ इस तरह से डंठल को कट कर लीजिए, सारे डंठल को। और उसके बाद में हमें इसके पत्ते को अच्छे से धोना है। बारिश का सीज़न है तो हमें इसके पत्ते को 3-4 बार एकदम अच्छे से धो लेना है। वैसे तो साफ दिख रहा है, लेकिन मैं इसे घर पे 2 से 3 बार एकदम अच्छे से धो ले रही हूँ। ये देखिए इधर का पत्ता भी थोड़ा सा अलग दिखता है, जो गांव में मिलता है उसका पत्ता थोड़ा अलग रहता है, पर सेम टेस्ट आता है। कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है इसके पत्ते से थोड़ा अलग दिखने से। कभी कभी ये पत्ता ना बहुत बड़ा बड़ा आ जाता है, एकदम मोटा मोटा रहता है, बहुत भारी भारी। यहाँ पे तो आज ये बहुत मीडियम साइज़ का बहुत ही अच्छा पत्ता है ये। देखिए मैंने इसे 3-4 बार धो ली हूँ, अच्छे से एकदम धोइए। बारिश में कोई भी पत्ते वाली सब्जी हो तो हमें उसको कुछ ज़्यादा ही धोना पड़ता है। तो देखिए इस तरह से मैं धो ली हूँ और उसके बाद में मैं इसे एक जाली में रख दूँगी, जिसमें इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सब निकल जाएगा पत्ते के ऊपर। और उसके बाद में हमें इसके लिए मसाला तैयार करना है। तो देखिए मसाला के लिए हमें क्या करना है, मैं इसमें 1 मुट्ठी के करीब धनिया डाल दे रही हूँ और 1 बड़ा चम्मच में इसमें ज़ीरा डालूँगी। आप इसे पिसे हुए मसाले व जो पाउडर आता है उससे भी बना सकते हैं। और 15 से 20 काली मिरी है, 4 सूखी लाल मिर्च है। और उसके बाद में मैं इसमें 1 आधी लहसुन ले ली हूँ साफ करके, जो डाल दूँगी। देखिए अगर हम पाउडर वाला मसाला ले रहे हैं तो जीरा, काली मिरी और लहसुन को तो हमें पीसना ही पड़ेगा। बाकी के आप पिसा हुआ जो धनिया पाउडर, मैंने धनिया लिया है और लाल मिर्च, इसे आप पाउडर भी ले सकते हैं। इधर देखिए मैंने 2 मुट्ठी उड़द का दाल है बिना छिलके का, और उसके बाद में 2 मुट्ठी चावल है ये। मैं इसे 2-3 घंटे पहले भिगा के रख दी थी। अगर आप इसे भिगाना पीसना नहीं चाहते हैं तो आटा ले लीजिए, चावल का आटा ले लीजिए, बेसन, और उसकी जगह पे जो मैंने उड़द दाल भिगाई हूँ आप गेहूं का आटा ले लीजिए उसकी जगह पे, अगर आपको ये पीसना नहीं है तो। चावल का आटा आता है, आप उससे भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैं ये मसाले को तैयार कर लेती हूँ। थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को एकदम बारीक पीस लीजिए। देखिए और मसाला मैंने देखिए अच्छे से पीस के तैयार कर ली हूँ। अब इसे एक प्लेट में खाली कर लेती हूँ। और उसके बाद में इसी जार में हमें जो ये मैंने 2 मुट्ठी अपनी मुट्ठी से, अगर कटोरी की बात करें तो आधी कटोरी ले लीजिए, मीडियम साइज की कटोरी है तो उससे आप 1 कटोरी सॉरी आधी कटोरी उड़द का दाल, आधी कटोरी चावल, दोनों मतलब बराबर लेना है और बढ़िया सा पेस्ट तैयार करना है। इसके जगह पे आप गेहूं का आटा और चावल का आटा और बेसन से भी ये घोल बन के तैयार हो जाता है। देखिए जो हमने उड़द दाल डाली है और चावल, उसकी जगह पे आप, और इस बैटर में मैं 1.5 कटोरी के करीब चना का बेसन डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा हींग डालूंगी, नमक डालूंगी स्वाद के अनुसार। हींग इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये घोल देखिए आप चावल का आटा, गेहूं का आटा और बेसन से भी तैयार कर सकते हैं अगर आपको ये पीसना नहीं है तो। और उसके बाद में देखिए थोड़ा सा बटर हमारा गीला लग रहा है, मैं इसमें और बेसन डाल दे रही हूँ, क्योंकि ये इसको गीला नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब मैं इसका रोल बनाऊंगी नहीं तो ये अच्छे से जमता नहीं बनाने के लिए। तो इसको थोड़ा सा हमें कड़क रखना है। देखिए कभी कभी हमारा पत्ता बहुत ज़्यादा बड़ा और हार्ड आ जाता है, तो इसमें जो इसकी नस रहती है बहुत ज़्यादा कड़क रहती है, तो आप इस तरह से उसे थोड़ा सा ऐसे कूच देंगे तो बहुत अच्छे से वो गल जाता है। पत्ता हमारा ये तो छोटा है, बस मैं आपको बता रही हूँ कि कभी अगर ये पत्ता बड़ा आ गया तो ये थोड़ा बहुत कड़क रहता है उसका, तो आप इस तरह से कूट दीजिए जिससे हम अदरक कूटते हैं। कोई भी ऐसा चीज़ हो जिससे आप कूट सकते हैं
इस तरह से। तो देखिए इधर हमारा ये घोल भी हो गया है बढ़िया। और मैं इसमें 1.5 चम्मच के करीब अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें एक नींबू निचोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा खटास होना ज़रूरी है, इसके लिए आप इसमें एक नींबू निचोड़ दीजिए। और उसके बाद देखिए मैं एक थाली ले लूँगी और उसके ऊपर पत्ते को उल्टा रखूँगी। देखिए सीधा साइड नहीं रखी हूँ, और इस तरह से फैला दूँगी जो मसाला बनाई हूँ। और उसके बाद में देखिए जो पूँछ वाला पत्ता मैंने पहली बार वो साइड करी हूँ, तो दूसरी बार ये साइड इस तरह से देखिए मैंने एक बार में 5 से 6 पत्ता रखी हूँ। पत्ता छोटा छोटा है, मीडियम साइज़ का है, तो 5 से 6 पत्ते में बढ़िया सा रोल तैयार हो जाएगा। तो इस देखिए इसके बाद अगर हम इस तरह पत्ता पे बना लिए, फिर उसके बाद हमें दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर देना है, और फिर देखिए अपनी साइड से इस तरह से हमें एकदम टाइट रोल करते जाना है। आप पहली बार बनाएंगे तो भी बहुत आसानी से बन जाता। इस तरह से रोल करते जाइए, और जो आपने फोल्ड किया है दोनों साइड से उसे भी उंगली से हमेशा मोड़ते रहना है, उसको खुलने नहीं देना है। इस तरह से आप रोल करते जाओ, बहुत ही आसानी से बन जाता है, कुछ भी दिक्कत नहीं होती बनाने में। इस तरह से एकदम टाइटली आप रोल बनाते जाओ, और इस तरह से जब हम आखिरी पे आएंगे तो जो इसका आगे वाला पार्ट है उसको इसमें चिपका देंगे। देखिए कुछ इस तरह से हमने चिपका दी हूँ इसमें। थोड़ा सा बैटर हमारा अभी भी गीला लग रहा है, अगर आप बनाएंगे तो थोड़ा सा और कड़क बनाइएगा। तो देखिए हमारा 3 रोल बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितने अच्छे से बन गया है ये। देखिए थोड़ा सा गीला इसके लिए बहुत ज़्यादा फैल रहा है, आप थोड़ा सा इसे और कड़क बनाइएगा अगर जब आप बनाएंगे तो। इसके लिए चलिए अब मैं क्या करूँगी, रोल तो हमारा तैयार हो गया है, मैं इसे साइड में रखती हूँ। और गैस के ऊपर एक टोप में आप पानी रख दीजिए। देखिए हमने कितना पानी टोप में लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं, आधा से भी कम लिया है पानी जो टोप है उसका। और उसके बाद एक छन्नी रख दीजिए इसके ऊपर। कोई भी चीज़ देखिए इस तरह से हम स्टीम करने के लिए रखते हैं, रख दीजिए, और उसके ऊपर एक ढक्कन रख दीजिए। जब इसमें थोड़ा सा भाप आने लगेगा, पानी हमारा गर्म हो जाएगा, फिर हम उसमें रख देंगे। देखिए कितने अच्छे से चिपक गया है ये। इस तरह से जो हमने एक बार में जितना आता है, आपका जैसा कोई कोई ऐसा थाली जैसा रहता है, उसमें भी एक पत्ता छूट गया था तो मैं उसको अलग से लपेट के रख दी हूँ। इसे अब 10 से 12 मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दिए, कुछ नहीं करना है, बहुत आसानी से पक जाता है। और देखिए कलर भी इसका थोड़ा सा अलग हो गया है। उसके बाद ठंडा होने के बाद इसे निकाल लीजिए जाली से, और उसके बाद इसे पीस पीस में कट कर लीजिए। ये देखिए ना बहुत ज़्यादा मोटा ना बहुत ज़्यादा पतला, ऐसे मीडियम साइज़ का पीस बना लीजिए। देखिए कितना अच्छा ये बनकर तैयार हुआ। आप इसे खाना चाहें तो इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें सारा मसाला डाला हुआ है। कोई किसी किसी को ऐसे भी अच्छा लगता खाने के लिए, लेकिन हमें अभी इसे फ्राई करना है। तो देखिए मैंने सारे रोल को कट करके रख ली हूँ, और उसके बाद में गैस पे तवा रखूँगी, और इसमें मैं 4 चम्मच तेल गिराऊँगी। इसमें तेल बाकी चीज़ से थोड़ा सा ज़्यादा हमें डालना है, देखिए इस तरह से। और तवे पे तेल को फैला दीजिए इस तरह से, और उसके बाद में हम अपने सारे उस पकौड़े को एक एक करके इसके ऊपर रखते जाएंगे। देखिए हमारे यहाँ इसे सैना बोला जाता है, सैना बोलते हैं। एक एक पीस आप इसे जितना एक बार में आता है उतना रख दीजिए। गैस को हमें मीडियम रखना है, नहीं तो बहुत जल्दी से ये जलने लगेगा। और हमें इसे अच्छे से सेकना है कुरकुरा होने तक। वैसे मैंने इसमें जो चावल का आटा डाला है उससे बहुत ज़्यादा कुरकुरा बनता है। उड़द का दाल भी है और बेसन भी है। अगर आप वो पेस्ट नहीं बनाना चाहते हैं तो आप अगर 1 कटोरी गेहूं का आटा ले रहे हैं तो 1 कटोरी बेसन ले लीजिए, और आधी कटोरी चावल का आटा, उससे भी बन के तैयार हो जाता है इसका घोल। देखिए इस तरह से हमें दोनों साइड से पलट लेना है एकदम अच्छे से। देखिए ब्राउन होने तक सेक लेना है। गैस को मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं। और ये देखिए 4 से 5 मिनट में ये सेक के तैयार हो जाते हैं। देखिए इस तरह से आप सारे को पलट लीजिए। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये अरवी के पत्ते का पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। आप इसे अपनी मनपसंद की चटनी, किसी भी चटनी के साथ भी खाएंगे, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर कोई चटनी नहीं तो आप हरा धनिया और टमाटर की चटनी बना लीजिए। तो देखिए हमने एक बार में जितने खाने वाले थे उतना फ्राई कर ली हूँ। तो देखिए आप इसे अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इधर हमारा देखिए अरवी के पत्ते का पकौड़ा बनकर तैयार है। आप भी बनाइएगा और खाइएगा। आपको कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कर लीजिए। मैं इसे देखिए खट्टी मीठी इमली की चटनी रहती उसके साथ में सब लोग खाने वाले हैं। तो देखिए उसके साथ में मैं ये दिखा रही हूँ कितना अच्छा से ये रोल हमारा
अलग अलग हो रहा है। तो आप अपने मनपसंद की कोई भी चटनी के साथ में खाइएगा।